ये पोकलेन वैल्व एक्सीलरेटर 210 बहुत ज़्यादा धुआं मार रही है। इसको चेक करते हैं। इसकी नोजल ख़राब है। नोजल ख़राब की वजह से ज़्यादा धुआं मारती है। नोजल चेक करते हैं। पकड़ना चाहिए। डाला है नोजल पे अभी भी। तेरे गोटी निकालो। तेरा की दिन है तो नोजल खोलने से पहले सबसे पहले ये इधर का पाइप खोलना चाहिए, नहीं तो डीजल अंदर चला जाएगा। इसके उधर अंदर एक पाइप है, ये वाला, वो खोलना चाहिए, नहीं तो ये नोजल निकालेंगे डीजल अंदर चला जाएगा, पिस्टन के ऊपर डीजल आ जाएगा। चलो खोलते हैं इसको।
ये ख़राब है इसकी, ये वाली पक्खा। इसको भेजेंगे अभी चेक करने के लिए, रिपेयर हो पाएगी ये।